हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी में। दोस्तों, आज मैं आप सबके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आई हूँ। आज मैं आपको बताने वाली हूँ काली खांसी के घरेलू उपचार। आइए जानते हैं इसके बारे में। काली खांसी बच्चे को हो जाना आजकल एक नई प्रॉब्लम है, तो कैसे आप इस प्रॉब्लम को हैंडल कर सकते हैं, तो आइए देखते हैं हमारी इस वीडियो को। और आज मैं आपको बताऊंगी कुछ टिप्स जो आपके बच्चे के काली खांसी की प्रॉब्लम को दूर कर सकता है। काली खांसी एक गंभीर किस्म की खांसी होती है जो ज्यादातर 5 से 15 साल की आयु के बच्चे को होती है। ये बीमारी लड़कों से ज्यादा लड़कियों में पाई जाती है। 6 महीने से कम उम्र के बच्चों में इस बीमारी से मृत्यु का खतरा बना रहता है। तो आइए जानते हैं इस गंभीर बीमारी से कैसे छुटकारा पाया जा सकता है। टिप नंबर 1, सेहूट। सेहूट का दूध एक एक बूंद लेकर और मक्खन में मिलाकर दिन में कई बार बच्चों को चटाने से कुकर कास में लाभ होता है। टिप नंबर 2, लौंग को आग में भूनकर शहद के साथ चाटने से काली खांसी में लाभ होता है। टिप नंबर 3, नागफली की कली और अधप का कच्चा फल आग पर सेककर ऊपर की छाल अलग करके फल को मसलकर कपड़े में रखकर छानकर रस निचोड़ ले। इस रस में चीनी या मिश्री मिलाकर बच्चों को सेवन कराने से कुकर खांस में लाभ होता है। टिप नंबर 4, लज्जालू की मूल का चूर्ण एक रत्ती की मात्रा में शहद तथा शक्कर में मिलाकर दिन में 3-4 बार बच्चों को सेवन कराने से काली खांसी के वेग का दमन हो जाता है। टिप नंबर 5, स्पेगधा का चूर्ण 1 रत्ती से 3 रत्ती तक की मात्रा में 3-3 घंटे के अंतराल पर शहद पर मिलाकर सेवन करने से कुकर खांस में लाभ होता है। टिप नंबर 6, मुलेठी का चूर्ण। मुलेठी का चूर्ण समान भाग में मिलाकर माता के दूध में बच्चों को दिन में 3-4 बार सेवन करने से कुकर खांस में लाभ मिलता है। टिप नंबर 7, फिटकरी। फिटकरी 5 से 10 रत्ती तक दिन में रोगी को 3 बार सेवन कराने से कुकरास में लाभ होता है। टिप नंबर 8, लहसुन की कलियों के तेल की मालिश कराने से कुकर कास में लाभ मिलता है। टिप नंबर 9, केले के कोमल पत्तों को छाया में सुखाकर जला दे, उसकी राख को मधु में मिलाकर कास के समय सेवन करने से लाभ होता है। तो ये कुछ ऐसे टिप्स हैं जो आपके बच्चे के काली खांसी में बहुत ही उपयोगी है। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूंढ रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल हेल्थ टिप्स हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारी सॉल्यूशन के साथ। मैं आऊंगी रोजाना नए नए घरेलू उपचारों के साथ, जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। तब तक के लिए फिट रहें, हेल्दी रहें, खुश रहें। थैंक यू।